देखो भाई साहब उधर से आ रहा है करंट लेके, आप क्या करते हैं दोनों लड़कियों के ऐसा मत करो मेरी जान। एक्सक्यूज मी आंटी। थप्पड़ पर लग जाएगा। अच्छा अच्छा मैडम ये बोले ये एड्रेस कहाँ पड़ेगा? अच्छा ये वो वाइट वाली गाड़ी देखी है, बहुत सारी वाइट है पर उसमें से जिसमें वाइट गाड़ी है उसके लेफ्ट जाके गली है इसके अंदर। ठीक है थैंक यू धन्यवाद आपको बताने के लिए। ये तो बवाल करते ही करंट लग गया। अभी क्या होगा आप देखो। क्या होगा? क्या है तुम्हारे हाथ में? दोबारा लेके देखो। चश्मे लेके भाग रहे हैं।